नाम नहीं ले रही थी। धीरे धीरे बारिश बढ़ती जा रही थी और ये फंसे हुए ही थे। इतने में अब दिन निकल जाता है, पता ही नहीं चलता है। रात हो जाती है पर बारिश वैसे ही मूसलाधार हो रही होती है। वो तीनों एक पेड़ की ओट में खड़े हो जाते हैं। अभी दूसरी तरफ से कुछ आवाज सुनाई देती है जिससे ये डर जाते हैं और छिप जाते हैं। अरे हाय हाय, ये मजबूरी, ये सावन और ये दूरी। ही। अरे रानी, कब आओगी? बारिश खत्म हो जाएगी तब आओगी क्या? भूत ढेंचू अपनी पत्नी के साथ बारिश के बूंदों में नाच रहा था। क्या बात है, कब तक मुझे परेशान करते रहोगे? घर चलो अब। अरे नहीं, कितना मजा आ रहा है ये पानी में। अरे हम भूतों को तो इस पानी में ही मजा आता है। लेकिन मुझे ऐसा